सो हे गाइस, आई हैव ऑर्डर्ड दी नॉइज़ के प्योर पॉड्स। ये मैं खोल चुका हूँ पहले ही एंड अभी इसको खोलना बाकी था। सो आई थॉट कि है तो आप लोगों को थोड़ी हेल्प हो जाएगी, क्योंकि ये वो वाले हैं जो एयरपोर्ट्स के साथ साथ नेक बैंड भी बन जाते हैं। सो लेट्स सी, इनका सबसे पहले कुछ खोलने का सिस्टम है नहीं क्या? शायद दूसरी तरफ से भी खुलेगा ये। यहाँ से भी कट होने के बाद शायद अब हाँ, नाउ इट्स, सो यू कैन सी दैट नो इसके प्योर कॉर्ड्स। तो हाउ वुड इट टन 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 टन। चाकू ना लग जाए यार। तो ये दैट्स दी पैकिंग, ये इसकी पैकिंग थी, मैंने आपको दिखाया। एंड सो ये ऐसे खुलता है और ये सब बाद में देखेंगे। ये फक, सो ये काम की चीज़ है, दैट्स दी वन। एंड इसके अंदर एक ये है नेक बैंड, इट बिकम्स सो ओके, sounds nice. This will come like this. No bad, it's nice. Okay, so noise के प्योर कोड के साथ, इसके साथ और क्या क्या है बॉक्स के अंदर? शायद केबल है इसके अंदर। केबल, हाँ, इसके अंदर चार्जिंग केबल है टाइप सी वाली, इसको साइड रखते हैं। और क्या क्या है इसके अंदर? तो कुछ गाइडेंस एंड ऑल होगी इसके अंदर, दैट्स फाइन। इसको रखते हैं साइड में। सबसे पहले हम चेक करते हैं, इसको भी साइड में रखते हैं। हम चेक करते हैं इसको, गिर गया था यार। नॉट बैड, साउंड्स नाइस। लेट्स सी द क्वालिटी, लेट्स चेक द क्वालिटी। पहले इसको कनेक्ट करते हैं यार फ़ोन के साथ। ब्लूटूथ ऑन, और ये ऑन ही है। कनेक्ट करते हैं। इसका नाम क्या है? नॉइज़ प्योर पॉड्स के नाम से है, नॉइज़ प्योर पॉड्स। स्पेयरिंग पेयर कनेक्टेड। सो लेट्स चेक दिस। कैसे पहनते हैं इसको? हाँ, लाइक दिस। ये आएगा कैसे? ओह, दिस इज़ लेफ़्ट, मे बी दिस इज़ फॉर लेफ़्ट। ये ऐसे कान के ऊपर रहेगा। और इसको भी ऑन करते हैं, सेकंड वाले को भी। ये ऑन नहीं है, ऑन क्यों नहीं है? V5 तो ठीक है भाई, तू ऑन क्यों नहीं है? तू क्यों ऑन नहीं है? क्या ये भी ऑन है क्या? इट डजंट सीम्स लाइक इट इज़ ऑन। नो, दिस इज़ नॉट। ये स्विच ऑन क्यों नहीं है भाई? वाई? ओके, आई थिंक दोनों में होगा ये। लेट्स सी। या मेरा ना बड़ा मन था इसको मंगाने का, पर लेट्स चेक द साउंड क्वालिटी। गाना चलाते हैं यूट्यूब पे, एनी सॉन्ग। मैं अपनी वीडियोस चेक करता हूँ। साउंड क्वालिटी इज़ रियली गुड, साउंड क्वालिटी इज़ रियली गुड। एंड लेट्स चेक दिस, ये कैसे लगता है? इसको भी चेक कर लेते हैं यार कि ये लगेगा कैसे। इट्स हाउ वुड इट, इसको डिटैच करने का है ये, ऐसे करके। हाँ, दिस वे, ऐसे करके ये डिटैच हो जाता है। और ये वाला भी इसको डिटैच करते हैं। लेट्स डिटैच दिस टू। तो ये अभी एकदम बिना हाथ पैर के हो गए हैं। अभी इसको कनेक्ट करते हैं।
ये ऐसे करके, एंड ये ऐसे करके हो गया है। नाइस। अब इसको पहनते हैं। बेस्ट बेस्ट थिंग इज, कौन सा गाना चलाते हैं? लैला। अरे यार, बागी फोर सॉन्ग, बागी फोर सॉन्ग, बागी फोर लैला। नाइस, साउंड इज रियली नाइस। एंड द बेस्ट थिंग इज, इसके अंदर बेस्ट थिंग इसकी इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत ही सॉफ्ट है, क्योंकि ये जो है ये ऊपर आ जाता है, कान के अंदर नहीं घुसता, तो डेफिनेटली ये साउंड चुभने वाली नहीं होगी आपके। और यू गोना लव दिस, आई एम लविंग दिस, बिकॉज मैंने बहुत मन से मंगाए थे। तो थैंक यू नॉइज़, ये आपने मस्त वाला भेजा भाई, एंड मुझे मज़ा आया ये रिसीव करके। एंड रिसीव करके ख़रीदे हैं भाई, मैंने दिया नहीं है उन्होंने फ्री में। सो दिस इज़ 2799 का, इसका अमेज़ोन से मंगाया मैंने। 2799 का था पहले, 2499 चल रहा था, यानी 3000 का हो गया था 2999 का। फिर ये अभी आज 2799 का था, तो मैंने मंगा लिया। सो लेट्स सी अभी सी क्या करना है, बट इट्स नाइस, इट्स एक्चुअली नाइस, मज़ा है भाई। आप लोग ऑर्डर कर सकते हो भाई, बहुत अच्छी साउंड क्वालिटी है इसकी। लव यू ऑल।